फ्रेंड्स गुड इवनिंग दोस्तों। ये अदरक स्वास्थ्य के लिए काफी फायदेमंद होता है, सर्दी जुकाम खांसी के लिए तो ये रामबाण है। आपको मैं इसको बनाने की विधि बता रहा हूँ। इसको लच्छेदार काटना है और ये काला नमक इसको हिमानदस्ते में कूट के पाउडर बनाना है। और ये जो लच्छेदार काटा हुआ अदरक है इसमें आपको नमक मिलाना है और उसके बाद इसमें ये नींबू मिलाना है और इसको कम से कम 7-8 घंटे आपको रखना है। और फिर ये जब गुलाबी कलर का हो जाएगा तो इसको आपको धूप में सुखाना है और आप इसको फिर आराम से ले सकते हैं। तो दोस्तों प्लीज स्वस्थ रहें, मस्त रहें, इंजॉय करें।